Hello students, welcome back to my lectures of class 12 physics. We are studying our chapter moving charges and magnetism. In the previous few videos we have seen the Biot-Savart law and the application of Biot-Savart law. Here in this video we will see one more application of Biot-Savart law, that is the magnetic field at the center of current carrying coil. Hamare paas ek सर्कुलर कॉयल रहेगी, उस कॉयल के अंदर या तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में या फिर एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में करंट फ्लो होगा और उस केस में हमें उसके सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड कैलकुलेट करनी है बाय यूजिंग बायोट-सावर्ट लॉ. सो हियर विल कंसीडर दैट वी हैव अ करंट कैरिंग सर्कुलर कॉयल और यहाँ पर हमारे पास ये यहाँ से करंट अंदर एंटर होगा और यहाँ से बाहर की तरफ आएगा. वी आर अज्यूमिंग दैट इट इज कम्प्लीटली सर्कुलर और यहाँ पर इस कॉइल का जो रेडियस है उसको हम मान लेते हैं आर एंड करंट इज फ्लोइंग इज आई. ओके, नाउ हियर वी विल अप्लाई द बायोट-सावर्ट लॉ. नाउ व्हाट बायोट-सावर्ट लॉ इज, इट इज दिस डी बी इज इक्वल्स टू म्यू नॉट बाय 4 पाई आई डी एल साइन थीटा बाय आर स्क्वायर. और यहीं पर अगर हमें इसको वेक्टर फॉर्म में लिखना हो देन हाउ वी कैन राइट इट एज, दिस डी बी इज इक्वल्स टू म्यू नॉट by 4 pi I dl r sin theta by r cube, where we have this dl and r are vectors. Now here why I have written this, because this sin theta, that is the angle between dl and r. So we will find the angle between this dl and r. Here I will consider that I have a small current carrying element dl, and for a circle that element will be along the tangential direction. Okay, and here we have this r. And we know that whenever we will draw a tangent at any point of a circle, then that makes an angle of 90 degree with the radius. Matlab yahan par theta kitna ho gaya? 90 degree. So here I can write this theta is equals to 90 degree. And this sine 90, that is equals to 1. Matlab yahan par kitna ho jayega? This dB is equals to mu naught by 4 pi idl by r square. I have written this equation just in order to tell you that between what two parameters we have this angle theta, and from that we have found this value theta, that is equals to 90 degree. Now here we will use again this equation. Here we will get this dB is equals to mu naught by 4 pi idl by r square. Now here in order to find the magnetic field at the center, we will integrate this equation. So I will write this integration of dB is equals to mu naught by 4 pi I by r square integration of dl. Here this mu by 4 pi, that's constant. I current which is flowing in this coil, that is constant. This r square, the radius of the coil, that is constant. And the changing element, that is only dl. And this dl, that is for the complete circle. So hum yahan par likh sakte hain, for the complete circle, that is 2 pi r. Okay, because that is the length. Okay, so here I will integrate it. I can write here this b is equals to mu naught by 4 pi I by r square into 2 pi r. यहाँ पर r से r cancel हो गया. This b is equals to mu naught by 4 pi 2 pi I by r. Here I can also write it as this b is equals mu naught I by 2 r. Because here this pi pi gets cancelled, 2, and here will get 2. Here will be I by R. But when we will use this, then we have to write the value of mu naught, that is equals to 4 pi in the power minus 7. But here we will use this equation, then this mu naught by 4 pi, we can easily replace it with 10 to power minus 7. So this equation will be easy in case of numericals in order to put the value of mu naught by 4 pi. But you can use either of the two equations according to your convenience. Here we have found the magnetic field at the center of a coil having one turn. Lekin agar isi coil mein hamare paas n number of turns hai, then what will be the magnetic field at the center of a coil carrying n number of turns? For that I can write this magnetic field B is equals to mu naught by 4 pi 2 pi n I by r. मतलब यहाँ पर ऐसा है कि अगर जैसे ही यहाँ पर आप कॉइल के अंदर नंबर ऑफ टर्न्स आप बढ़ा दोगे तो उसकी वजह से सेंटर पर जो मैग्नेटिक फील्ड है वो भी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी. ओके, एंड हियर व्हाट अबाउट द डायरेक्शन, द डायरेक्शन वी कैन फाइंड इट बाय यूजिंग राइट हैंड थंब रूल. नाउ वी विल अप्लाई दिस राइट हैंड थंब रूल फॉर द करंट इन दिस लूप, एंड इन दिस लूप यू कैन सी दैट द करंट इज फ्लोइंग इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन. तो जब भी हमारे पास क्लॉकवाइज डायरेक्शन में करंट फ्लो होगा, देन हियर व्हाट वी विल डू, वी विल पुट द हैंड्स अलोंग द डायरेक्शन ऑफ डी एल,
and then we will curl the fingers along the direction of R where we have angle theta. तो यहाँ पर क्या है, इस तरह से move कर लेंगे. Then this thumb that represents the direction of magnetic field that is perpendicular inwards. तो यहाँ पर हम लिख देंगे perpendicular inwards. And also अगर यहीं पर direction क्या हो जाए, anti-clockwise. अगर यहाँ पर डायरेक्शन ऑफ करंट क्या हो गया, एंटी क्लॉकवाइज, मतलब करंट इस डायरेक्शन में फ्लो हो रहा. मींस आई हैव टू पुट द हैंड इन दिस वे एंड देन आई हैव टू कर्ल द फिंगर इन द डायरेक्शन वी हैव आर. तो अगर डायरेक्शन ऑफ करंट इस तरफ होगा, एंगल हमारे पास यहाँ पर इस तरह से होगा आर, देन आई कैन कर्ल द फिंगर्स अलोंग डायरेक्शन ऑफ आर, देन दिस थंब रिप्रेजेंट डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड एट द सेंटर. सो हियर आई कैन राइट हियर परपेंडिकुलर अपवर्ड्स. तो जब भी हमारे पास करंट का डायरेक्शन क्लॉकवाइज होगा फॉर अ सर्कुलर कॉइल, देन द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड विल परपेंडिकुलर इनवर्ड. और अगर हमारे पास एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में होगा करंट, देन द डायरेक्शन ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड विल बी परपेंडिकुलर अपवर्ड. ये डायरेक्शन हमारे पास बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा जब हमारे पास दो कॉइल्स परपेंडिकुलर होंगी या फिर हमारे पास दो कॉइल्स कॉन्सेंट्रिक होंगी. उस केस में जब हम रिजल्टेंट मैग्नेटिक फील्ड फाइंड करेंगे तब हमें ये डायरेक्शन इंपॉर्टेंट हो जाएगा. एंड दीज कैन बी फाउंड बाय यूजिंग राइट हैंड थंब रूल. नाउ हियर वी विल सी सम स्पेशल केस ऑफ दिस फॉर्मूला. हियर द फर्स्ट स्पेशल केस इज मैग्नेटिक फील्ड एट द सेंटर ऑफ करंट कैरिंग सर्कुलर आर्क. अब हमारे पास पूरा एक सर्कल ना होते हुए हमारे पास क्या है, सिर्फ एक आर्क है जिसकी लेंथ कितनी है, एल है, और यहाँ पर रेडियस कितना है आर, एंड द एंगल बिटवीन दीज टू पॉइंट्स ए बी और द एंगल बिटवीन द आर्क दैट इज अल्फा. अब हमारे पास यहाँ पर फॉर्मूला क्या होता है, दिस डी वी इज इक्वल्स टू म्यू नॉट बाय फोर पाई आई डी एल बाय आर स्क्वायर. यहाँ पर भी जो डी एल और आर के बीच में एंगल कितना होगा, दैट विल बी 90 डिग्री, क्योंकि यहाँ पर आर्क पर भी जब आप डी एल लेंथ लोगे तो रेडियस के साथ क्या है, वो टेंजेंशियल रहेगा और वहां पर जो एंगल रहेगा कितना रहेगा, 90 डिग्री. मतलब यहाँ पर भी साइन थीटा दैट विल बी इक्वल्स टू 1. तो यहाँ पर जब हम मैग्नेटिक फील्ड निकालेंगे बाय इंटीग्रेटिंग इट, आई कैन राइट म्यू नॉट बाय 4 पाई I by R square integration of dl. Now length we have from A to B and that length is L. So I can write here this B is equals to mu naught by 4 pi I into L by R square. Integration of dl क्या हो जाएगा, ये जो length जहाँ जिसकी वजह से हम center पर magnetic field calculate कर रहे हैं. Okay, now here I can write this equation as B is equals to mu naught by 4 pi I by R into capital L by R. यहाँ पर L by R को हमने separate लिख लिया. Now here this L that is the arc and this R that is the radius. मतलब यहाँ पर हमारे पास क्या है, arc upon radius. And we know that this arc upon radius that is equals to angle थीटा जो कि सेंटर पे बन रहा है, और हमारे पास ये एंगल कितना है, अल्फा. सो हियर दिस आर्क अपॉन रेडियस आई कैन राइट इट एज अल्फा. मतलब यहाँ पर बी कितना हो जाएगा, म्यू नॉट बाय 4 पाई आई बाय आर इंटू अल्फा. दिस इज हाउ वी कैन कैलकुलेट द मैग्नेटिक फील्ड एट द सेंटर ऑफ अ सर्कुलर आर्क जहां पर एंगल हमें गिवन हो, एंड दिस एंगल इट्स वैल्यू विल बी इन रेडियन. तो जब भी हमें न्यूमेरिकल्स में इसको सॉल्व करना होगा तब हमें यहाँ पर अल्फा की वैल्यू डिग्री में ना रखते हुए किसमें रखना पड़ेगा, रेडियन में. सो दिस इज हाउ वी कैन कैलकुलेट द मैग्नेटिक फील्ड एट द सेंटर ऑफ अ सर्कुलर आर्क. Now here we will see the special case second, that is the magnetic field at the center of two coils placed at 90 degree. मतलब हमारे पास यहाँ पर दो coils है और दोनों की जो axis है जो कि center से pass हो रही है, that is making an angle of 90 degree. अब हम देख सकते हैं कि जो first coil है इसके अंदर जो भी current है that is flowing in anti-clockwise direction, and this coil in which the current is again flowing in the anti-clockwise direction. लेकिन हमारे पास जो first coil है वो कुछ इस तरह से और जो second coil है उसका plane कुछ इस तरह से, और दोनों के लिए हमें center पर resultant magnetic field calculate करनी है. Okay, now here first of all we know that for the center of a coil magnetic field की value कितनी होगी, B is equals to mu naught by 4 pi 2 pi I by R, and if we have n number of turns we can multiply it by n. अब यहाँ पर दोनों कॉइल्स का जो रेडियस है वो अलग अलग भी हो सकता है, सेम भी हो सकता है, दोनों कॉइल के अंदर करंट भी सेम हो सकता है या फिर डिफरेंट भी हो सकता है. बेस्ड ऑन दैट वी विल हैव द वैल्यू ऑफ आई एंड आर. नाउ हियर वी हैव टू फाइंड द रिजल्टेंट फॉर दीज टू. और मैंने कहा था आपको कि अगर हमको पता है कि राइट हैंड रूल किस तरह से अप्लाई करना है तो यहाँ पर हम रिजल्टेंट मैग्नेटिक फील्ड कैलकुलेट कर सकते हैं. पहले हम क्या करेंगे, कॉइल वन के लिए राइट हैंड थंब रूल यूज करेंगे. क्या होगा, करंट डायरेक्शन कुछ इस तरह से, एंड देन दिस थंब रिप्रेजेंट्स द डायरेक्शन ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड दैट इज अपवर्ड्स. मतलब अगर हम यहाँ पर देखें तो जो फर्स्ट कॉइल की वजह से मैग्नेटिक फील्ड होगी जिसको हम बी वन एज्यूम कर लेते हैं, इट्स डायरेक्शन विल बी परपेंडिकुलर अपवर्ड्स. नाउ हियर वी विल फाइंड द डायरेक्शन फॉर दी
सेकंड कॉइल। अब सेकंड कॉइल के अंदर क्या है, ये कॉइल हमारे पास कुछ इस तरह से है। अब यहाँ पर जो इधर वाला एंड है वो कुछ इस तरह से, इसके अंदर क्या है जो करंट है वो नीचे की तरफ फ्लो रहा है, एंड दिस साइड जो कि इधर है उसमें ऊपर की तरफ फ्लो रहा है। तो या तो आप इस तरह से एज्यूम कर सकते हो या फिर इस तरह से एज्यूम कर सकते हो, मतलब डायरेक्शन ऑफ करंट क्या है, इधर की तरफ जा रहा है। सो आई विल कर्ल द फिंगर्स इन दैट डायरेक्शन एंड दिस थंब रिप्रेजेंट डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड एट दैट पॉइंट। और इसका डायरेक्शन क्या है, कुछ उस तरफ है। तो यहां पर हम लिख देते हैं इस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड क्या है, बी टू, एंड हियर बोथ आर मेकिंग एन एंगल ऑफ 90 डिग्री, एंड हियर वी कैन फाइंड द वैल्यू ऑफ मैग्नेटिक फील्ड एट बी वन एंड बी टू एट द सेंटर बाय यूजिंग दिस फॉर्मूला। अगर हमको बी वन के लिए निकालनी फॉर द कॉइल वन, देन आई विल पुट हियर द करंट वैल्यू आई वन एंड द रेडियस वैल्यू आर वन, देन वी विल गेट द वैल्यू ऑफ बी वन, एंड इफ द कॉइल वन हैव एन नंबर ऑफ टर्न्स देन यू कैन मल्टीप्लाई इट विथ एन। इन द सेम वे फॉर द मैग्नेटिक फील्ड बी टू, यहाँ पर जो करंट की वैल्यू है उस करंट की वैल्यू को आप आई टू रख दो और रेडियस कितना मान लो आप आर टू, और उसके लिए नंबर ऑफ टर्न्स कितना है एन टू, एंड विल गेट द वैल्यू ऑफ बी टू। बट यहाँ पर स्टिल वी हैव टू फाइंड द रिजल्टेंट ऑफ दीज टू। अब यहाँ पर दोनों का रिजल्टेंट क्या आएगा, कुछ इस तरह से आएगा। यू कैन यूज द ट्राइंगल लॉ और पैराग्राम लॉ, हियर दे बोथ आर कोइनिशियल, दैट्स व्हाई वी कैन यूज पैराग्राम लॉ ऑफ वेक्टर एडिशन। उसके अंदर क्या होगा, यहाँ पर दोनों के बीच में जो एंगल है 90 डिग्री है, इसलिए यहाँ पर जो रिजल्टेंट कितना होगा, बी वन स्क्वायर प्लस बी टू स्क्वायर, बाय दिस वी विल गेट द रिजल्टेंट मैग्नेटिक फील्ड एट द सेंटर ऑफ टू कॉइल्स प्लेस्ड एट एंगल ऑफ 90 डिग्री। यहाँ से हम रिजल्टेंट कैलकुलेट कर सकते हैं। सो दिस इज हाउ वी कैन फाइंड द मैग्नेटिक फील्ड एट द सेंटर ऑफ टू कॉइल्स प्लेस्ड एट 90. Now here we will see the third special case, that is magnetic field due to two concentric coils. Concentric coils मतलब उनका जो center point है वो क्या है, same point पर है. Okay, now here we have two different cases. In the first case we have the same direction of current in both the coils, but in the second case we have different direction of the current in both the coils. Now here we have to find the magnetic field at the center. अब यहाँ पर भी हमें क्या यूज करना पड़ेगा, वी हैव टू यूज द राइट हैंड थंब रूल फॉर द डायरेक्शन। अब यहां पर डायरेक्शन ऑफ करंट कुछ इस तरह से, देन आई विल कर्ल द फिंगर्स इन दैट डायरेक्शन देन दिस थंब रिप्रेजेंट डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड। अब दोनों केस में डायरेक्शन क्या रहेगा, सेम रहेगा, मतलब यहां पर जो भी रिजल्टेंट मैग्नेटिक फील्ड आएगी वी कैन राइट इट एज बी वन प्लस बी टू। सो हियर दिस बी वन मैग्नेटिक फील्ड फॉर द लूप वन आई कैन राइट इट एज म्यू नॉट बाय 4π2πNi/R। अगर यहाँ पर करंट की वैल्यू और रेडियस अलग अलग है तो यहाँ पर I1 R1 एज्यूम कर सकते हो, और यहाँ पर अगर नंबर ऑफ टर्न्स भी दोनों कॉइल्स में अलग अलग है तो आप यहाँ पर N1 और N2 यूज कर सकते हो। दिस इज फॉर कॉइल फर्स्ट, एंड देन फॉर द कॉइल टू आई कैन राइट म्यू नॉट बाय 4π2πN2I2/R2। दिस इज हाउ वी कैन कैलकुलेट द रिजल्टेंट मैग्नेटिक फील्ड एट द सेंटर ऑफ टू कॉन्सेंट्रिक कॉइल्स कैरिंग करंट इन द सेम डायरेक्शन। लेकिन यहीं पर अगर हमारे पास डायरेक्शन दोनों का ऑपोजिट हो, इसके अंदर क्या है यहाँ पर एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन, बट इन द अदर कॉइल वी हैव डायरेक्शन इन द क्लॉकवाइज डायरेक्शन। ठीक है, अब यहाँ पर किस तरह से निकालेंगे, अगर हम फर्स्ट वाली कॉइल की बात करें डायरेक्शन ऑफ करंट क्या है आउटवर्ड्स, लेकिन सेकंड कॉइल के लिए क्या रहेगा इनवर्ड्स, मतलब बोथ आर एक्टिंग इन द एग्जैक्टली ऑपोजिट डायरेक्शन। मतलब यहाँ पर जो रिजल्टेंट होगा दैट विल बी द सब्ट्रैक्शन ऑफ द टू मैग्नेटिक फील्ड्स, बट कौन सी मैग्नेटिक फील्ड से हम किसको सब्ट्रैक्ट करें ये देखना पड़ेगा। सो फॉर दैट फर्स्ट ऑफ ऑल वी नो दैट दिस बी इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आर, मतलब जहां पर आर की वैल्यू ज्यादा है वहां पर बी की वैल्यू कम है, या फिर जहां पर आर की वैल्यू कम है वहां पर बी की वैल्यू ज्यादा है। मतलब फॉर द फर्स्ट कॉइल हमारे पास R की वैल्यू कम है तो इसकी जो मैग्नेटिक फील्ड रहेगी वो ज्यादा रहेगी। मतलब हम यहाँ पर कह सकते हैं दिस मैग्नेटिक फील्ड ऑफ B1 इज ग्रेटर देन द मैग्नेटिक फील्ड ऑफ B2। मतलब यहाँ पर जो रिजल्टेंट होगा दिस B इज इक्वल्स टू B1 माइनस B2। क्यों? बिकॉज यहाँ पर दोनों का डायरेक्शन क्या है एग्जैक्टली ऑपोजिट डायरेक्शन में। ओके, नाउ हियर अगेन वी कैन पुट दिस वैल्यू ऑफ बी वन एंड बी टू। हियर दिस बी वन आई कैन राइट हियर दिस बी वन इज इक्वल्स टू म्यू नॉट बाय 4π2πN1I1/R1, एंड दिस बी टू इज इक्वल टू म्यू नॉट बाय 4π2πN2I2/R2। आपको यहां से बी वन में से बी टू को सब्ट्रैक्ट करना है। सो इन दिस वे यू कैन फाइंड द मैग्नेटिक फील्ड फॉर द टू कॉन्सेंट्रिक कॉइल्स व्हेन द डायरेक्शन ऑफ करंट इज आइदर सेम और इन द एग्जैक्टली ऑपोजिट डायरेक्शन। सो दिस इज व्हाट द सेकंड एप्लीकेशन ऑफ बायोट सावर्ट लॉ, दैट इज द मैग्नेटिक फील्ड एट द सेंटर ऑफ करंट कैरिंग सर्कुलर कॉइल एंड सम स्पेशल केसेस ऑफ दिस एप्लीकेशन।